we would like to welcome all the journalists, as I have already said. We today condemn the attack on judiciary and media by masked gunmen under the instruction of IG and CM of Sindh. We also condemn the use of state machinery against individuals, right of to freedom of speech and expression. Police locked the doors and laid siege to the Sindh High Court and to the anti-terrorist courts, judges, court registrar, and entire court staff was held, whereas an attempt was made to restrict Dr. Zulfikar Mirza, Dr. Fahmida Mirza, and their companions' access to court of law, which is their constitutional and a democratic right in Pakistan. Police acted like a private militia, and they represented their political opponents. Their role on 19th and 23rd of May was reversed, was not acceptable in a civilized society. They were dictating the judiciary instead of taking orders from the judiciary. They broke the laws instead of protecting the laws. They became a threat to safety and security and molested brutally and assaulted public media, lawyers, and personal guards of Mr. and Mrs. Mirza, and they vandalized their private property. They were there only to carry the dirty and dark plans of the authorities of the government of Sindh, the plans which were hatched at the highest levels in Sindh. Their aims were nothing but to bring the maximum personal harm to Dr. Zulfikar Mirza and Dr. Fahmida Mirza and their associates. As representatives of British citizens of Pakistani origin, we are assembled today with heavy hearts to condemn the actions of Sindh government in its attempt at curtailing fundamental human rights, which forms the basis of any civilized and democratic nation. We condemn the government of Sindh and its officers for breaching the fundamental principles enshrined within the Constitution of Pakistan in, number one, violating the Article 9 by endangering the security of persons by attacking media persons and Dr. Mirza's companions outside court, by violating the Article 10A to deny the right of a subject to have a fair trial by hindering access to the courts and by blockading the High Court and locking its gates, by violation of Article 14(2) by abduction of Dr. Mirza's associates and torturing them into giving false evidence and registering baseless cases against them, and by violation of Article 19 to deny the legal rights of Dr. Mirza, including freedom of speech, expressions, and political criticism, which should be part of any civilized democratic society. Thank you very much for listening. With this, I would finally state that we call upon the government of British government, the European Parliament, and all other international organizations engaged in upholding Universal Declaration of Human Rights to take strict attention of this brazen breach by the government of Sindh. We will be contacting you and Human Rights, European Union Human Rights, and Amnesty International to take notice of human rights crimes, denial and access to law, to use law enforcing agencies to further the vested interest of the government and the politician. And we also reserve the right to consult International Criminal Court for the breach of justice and to use state law enforcing agencies for their vested interests and execute actions aimed at harming innocent citizens of Pakistan. Thank you very much. इससे पहले कि हम मजीद कार्रवाई की तरफ चलें, मैं पहले सबको जो है हम शुरू मौजूद हैं स्टेज के ऊपर डॉक्टर हजरत, डॉक्टर फवाद,
डॉक्टर को कब इन्होंने ऑलरेडी अपना तारुफ करा दिया। मेरा नाम डॉक्टर उमर दराज है, मैं प्लास्टिक सर्जन हूँ। डॉक्टर इजहार है या बडीन से हैं, स्कॉटलैंड से आए हुए, ये नेफ्रोलॉजिस्ट हैं, और डॉक्टर खुर्शीद मंगरे हो। इससे पहले कि हम मजीद आगे बढ़े, मैं सबसे पहले तो सानह मस्तूम पे मैं कुछ अल्फाज डालना करूँगा, क्योंकि हमारे देखा जा रहा है कि डॉक्टर जुल्फकार मिर्ज़ा को शीशा तोड़ने पर कौमी सलामती के लिए खतरे की अलामत के तौर पर पेश किया जा रहा है, जबकि हमारे मुल्क में मस्तूम हो गया, सानह सफूरा हो गया, पेशावर का वाक़ा हो गया, जब आप हज़ारों लाखों पुलिस अपने जो है इन किस्म के अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए इस्तेमाल कर रही होंगी, तो जहां आपने लॉ एंड ऑर्डर जहां पे आपने प्रोवाइड करनी है वहां पे उस वक्त होते ही नहीं है जहां पे ज़रूरत होती है। इस वजह से मस्तूम का वाक़ा, सफूरा का वाक़ा, पेशावर का वाक़ा, डस्का का वाक़ा आपके सामने, तो ऐसे बहुत सारे वाक़ात हैं जहाँ पर इस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं। जहाँ अब देखें, जब जैसे वो युहाना था वहाँ पर, ठीक है ना, वहाँ पर लोगों को जिंदा जला दिया, पुलिस खड़ी भी थी, कुछ नहीं किया, डस्का पे उन्होंने पुलिस फायरिंग नहते वकीलों को मार दिया, और यहाँ हज़ारों जो पुलिस जो है ना वो डॉक्टर मिर्ज़ा को पकड़ने के लिए खड़ी हुई, इसलिए कि उन्होंने थाने में जाकर शीशा तोड़ दिया। तो ये जो है ना, ये हमारे जो कन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है इंतजामिया में जो है उसको टू कैरी आउट द गवर्नेंस दैट हैज़ टू बी कंडेम्ड एट ऑल लेवल्स इंक्लूडिंग डॉक्टर्स है, बिकॉज वो हमारे डॉक्टर भी हैं, उनको पर्सनली भी जानते हैं। तो आई वॉन्टेड टू से माई शो ग्रेटेस्ट सिम्पथीज फ्रॉम द डॉक्टर्स एंड वॉट ऑल द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान ओवरसीज सिटीजन्स के जो मस्तूम वाला वाक़ा है, हम लवाकिन के साथ उनके गम में बराबर के शरीक हैं। शुक्रिया। वी आर ओपन टू क्वेश्चंस। अगर आप लोगों के पास कोई सवाल है हमारे लिए, आप प्लीज़ हमसे पूछें। मेरा सवाल ये है जी, वदूद मुश्ताक जी से, कि आपका ये जो आपने इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स को, यूरोपियन यूनियन को, पाकिस्तान गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट्स को आपने साइमल्टेनियसली अपील की है, तो क्या आपको एक पिटीशन फाइल करने जा रही हैं इस हवाले से, को आपने एविडेंस इकट्ठे कर लिए हैं, या इस तरह की मूवमेंट होगी? हम ये पिटीशन भेजेंगे। कुछ एविडेंसेस आपको पीछे दीवार पे नज़र आ जाएंगे, कुछ हमारे पास वीडियो क्लिप्स हैं, वो आप बड़ी, वी आर वेरी ग्रेटफुल टू द मीडिया, आप लोगों ने बहुत, यू आर द ट्रू सोल्जर्स ऑफ पाकिस्तान, जिन्होंने ये इतनी मुश्किल हालात में आप लोगों ने वो फुटेज बनाई, और वो सारी अब सोशल मीडिया पे अवेलेबल है। वी विल बी सेंडिंग दैट एज आर एविडेंस that you know unarmed Dr. Zulfikar Mirza and unarmed Dr. Fahmida Mirza were harassed by masked men basically, and it turned out, jo meri understanding hai, wo masked men jo the wo SS U ke se belong karte the, and unki jab masks utre the to wo to they were working for the government, to wo and as Dr. Umar has said ke they are there for doing their job against the terrorist, wo terrorist ko pakadne ke liye hain, wo unarmed citizens ke ko rokne ke liye nahi hai, adalat ko adalat ke darwaza khatkhatane walon ke liye nahi hai wo, aur dusra ye ke aap ke bajay mein we are in consultation with lawyers, and we will be guided by the advice given to us, so we can't say that how long it will take or what is going to be the nature of petition, we cannot comment on at this moment in time. Just to add some words, mera naam Izharul Haq hai, main nephrologist hu Aberdeen mein, but the point I would like to make is what Dr. Kokob has already suggested, is that instead of apprehending and going after the terrorists who are destroying Pakistani society, I've been in Britain now for 25 years, and every time one turns the page and looks for news in Pakistan, what do we get? We get the murder of minorities. Recently, healthcare workers from the Ismaili communities were assassinated in cold-blooded murder, not so far from where I actually was brought up as a child. Ahmadis are being slaughtered, doctors are being slaughtered, our Christian brethren are being burnt alive. This is the kind of society that we hear about in Pakistan. And instead of apprehending and going after these culprits who are destroying the very fabric of society, what we hear is
people who are wanting to make a political stand, and I personally don't know Mr. Mirza, but I will fully support his right to put across his point in a civilized and democratic manner. We have the Labour Party having its internal foibles and election going on for leadership. They're not going out attacking people. And why cannot we, in this day and age, in the second decade of the 21st century, behave like civilized human beings? And this is state-sponsored terrorism that is going on in Pakistan. No other word is there to describe it. And I would urge you and thank you for coming. And I would like to thank Dr. Kokab and my colleague Umar Daraz for giving me the opportunity to express this. But it is you, the media, who really we hold high hopes for. And we are now international. It's 24-hour news. And this has to remain on the agenda. And until something's done about it, I'm afraid Pakistan's downward spiral is just going to continue. Thank you for your attention. Rana Sarkar, TV99. Yahan pe ek sawal zehn mein ye aa raha tha ki Dr. Zulfikar Mirza, Fahmida Mirza, jis tarah against Asif Zardari aur People's Party kiya gaya, kya People's Party mein rehte hue ye dono hazrat inke saath itni badi battle lad sakenge ya ye nayi jamaat banane ki taraf ja rahe hain? देखें जी, स्ट्रगल हर जमात में होती हैं, ठीक है ना, इंटरनल स्ट्रगल है. इट्स नॉट अगेंस्ट, आई डू नॉट रिप्रेजेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आई हैव नेवर बीन पार्ट ऑफ पीपल्स पार्टी, बट व्हाट इज ऑब्वियसली अपेरेंट इज दैट इट्स एन इंटरनल स्ट्रगल. इट्स अ डिस्प्यूट बिटवीन पीपल हु आर कॉजिंग डैमेज टू द well-being of the citizen of Pakistan and those who want to point out against those corruption and scandals. So it is you can be within the party and you can still point out all those flaws in your parties without being discriminated, without being vandalized. So I'm not aware of he is going to make any party. I don't think so. He's aimed to damage People's Party, but I'm not a representative of People's Party, so I can't say anything more than that. I would enforce and I support what Dr. Umar has said. To my knowledge, I know these people from a very young age, and both Dr. Zulfikar Mirza and Dr. Fahmida Mirza had been supporters of People's Party from when we were in medical school time. Long before even Zardari was in People's Party. Yeah. So they are perhaps the founders of the People's Party. And मुझे अच्छी तरह याद है कि जब 77 का मार्शल लॉ लगा था, हम मेडिकल स्कूल में थे और डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा जो थे उस वक्त भी फ्यूजिटिव बने हुए थे. उनको उस वक्त की मार्शल लॉ अथॉरिटीज़ जो थे वो उनको ढूंढ रहे थे लियाकत मेडिकल कॉलेज में, मुझे अच्छी तरह याद है. और फिर मुझे अच्छी तरह ये भी याद है कि जब बीबी ने स्ट्रगल की थी 1988 में, जब वो आई थी उस वक्त भी ये लोग इन्वॉल्व थे. सो दे हैव बीन पार्ट एज फार एज आई कैन रिमेंबर ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फ्रॉम मोर देन 30 इयर्स. एंड आई डोंट सी दैट दे विल बी डिसलॉयल टू देयर पार्टी. हाउएवर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो लोग जमहूरियत का नारा लगाते हैं, आई फील दैट जमहूरियत स्टार्ट्स फ्रॉम द ग्रास रूट. द डेमोक्रेसी हैज़ टू बी स्टार्टेड फ्रॉम द ग्रास रूट. डेमोक्रेसी में पीपल आर अलाउड टू एक्सप्रेस देयर व्यूज, दे आर अलाउड टू एक्सप्रेस देयर ओपिनियंस, एंड यू देन टेक द मेजॉरिटी कंसेंसस. दैट्स वॉट डेमोक्रेसी इज. आई एम सॉरी बट एट द मोमेंट आई फील दैट what is happening now is what happened on 12th of May in 2007 when Musharraf Saab was in power, and that was a dictatorship. At the moment, I call this a fake democracy. I'm sorry, but if this is what democracy at that time in May 2007 jab ye sab ho raha tha, judiciary ke khilaf struggle ho rahi thi, hum ummeed rakh rahe the us waqt ke democracy aayegi to ye sab kuch band ho jayega. 8 साल बाद वही कुछ दोबारा रिपीट हो रहा है. उसी तरह जुडिशरी को डिसग्रेस किया जा रहा है. मैडम, मैं अपने समझने के लिए आपसे थोड़ा सा, अपने नॉलेज के लिए आपसे सवाल ये करना चाह रहा हूँ कि आप यहाँ के पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से हैं या डॉक्टरों के नुमाइंदे हैं? क्योंकि ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा और फहमीदा मिर्ज़ा प्रैक्टिकल डॉक्टर नहीं है, आप किस हैसियत में उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं? क्या यहाँ, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर बहुत से और भी प्रोफेशनल हैं जिनके ज्यादतियाँ हो रही हैं,
अब सिर्फ जुल्फकार मिर्जा और उसके लिए क्या आपका लिंक बनता है वो जरा हमें बता दीजिए। इसी में मैं सॉरी मैं रजा ना मेरा है मैं ऐड कर देता हूँ कि मुझे भी तक ये नहीं वाकई इनकी बात है कि हमें ये नहीं समझ आ रही कि आप जुल्फकार मिर्जा को यहाँ डिफेंड करने के लिए आई हैं या कि पाकिस्तान में होने वाले जितने मुजालम हैं उनको डिफेंड कर रही हैं, क्योंकि आपने सारी चीज़ें ना मिक्सअप कर दी हैं इसके इसलिए एक मिनट एक मिनट मेरा क्वेश्चन सुन लीजिए प्लीज़। मुझे ये बताइए कि उससे पहले भी कराची में मतलब कि बहुत से मैं फिरका बंदी पर भी जाना जाता बहुत से मसलिक के लोग जो उनसे कत्ल कर दिए, लेकिन आप लोगों की तरफ से कोई भी कोई कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, कभी आप लोगों ने इंसानी हकूक का ख्याल नहीं किया। इंसानी हकूक की पामाली पाकिस्तान में आज नहीं हो रही, बड़े अरसे से हो रही है, ठीक है, जो आप अगर ये इसको इसके साथ मिक्सअप कर रही हैं तो क्या ये सिर्फ हम ये इसको ये समझें कि आप सिर्फ और सिर्फ जुल्फकार मिर्जा और फहमीदा मिर्जा को डिफेंड कर रही हैं और वो डॉक्टर भी नहीं है? अच्छा पहले तो एक सवाल थोड़े से मुख्तसर रखे ताकि और एक सवाल एक वक्त में ज्यादा मुनासिब रहेगा। नहीं उसी का एक कटी आप जवाब दीजिए। उसमें जो है ना देखे मैं एज अ डॉक्टर हमने जो है ना कराची में और सिंध में टारगेट क्लीन के खिलाफ हमने जंग फोरम किया था, ठीक है, छह महीने पहले वो बाकायदा वो जियो पे ब्रॉडकास्ट हुआ था, ठीक। पहली बात तो ये हम जितना कर सकते हैं वही कर सकते हैं, और अगर हम आज कर रहे हैं कल नहीं के इसका मतलब है कि आज भी हम खामोश होकर बैठ जाएँ, ठीक है। दूसरे ये कि जहाँ तक भी जैसे मैंने डॉक्टर साहब ने तारुफ कराने के बाद मैंने मस्तूम के वाक़े का मैंने हवाला दिया था, मैंने आपको डस्के का वाक़े का हवाला दिया था, मैंने सफूरे का वाक़े का हवाला दिया था, मैंने वो पेशावर का हवाला दिया था, तो हमने उस पर एक सरसरी तौर पर एक तायराना नज़र डाल दी थी। ऐसा नहीं है कि हम किसी की बात नहीं कर रहे, लेकिन एक वक्त में आप एक ही मौजू पर बात कर सकते हैं। आप पाकिस्तान के आप बखी उधेड़ने बैठ जाएंगे तो हम यहाँ पे जो ना आपको भी एक हफ्ते की छुट्टी लेना पड़ेगी, मुझे अपना जो ना अपना मुझे जो ना अपने जो काम काज को बालाए तार करना पड़ेगा। तो हम जो है ना जो एक हम अदलिया के हवाले से आप प्रेस रिलीज पढ़े तो इसमें सिर्फ डॉक्टर जुल्फकार मिर्जा का नहीं, इसमें अदलिया का हवाला है, इसमें सहाफ़ियों का हवाला है, इसमें क्या कहते हैं डस्के के भी हवाले से बात की। वी आर नॉट ट्राइंग टू कॉन्सेंट्रेट, इट इज़ वी हैव नेवर सीन दैट हैपनिंग, वी हैव नेवर सीन दैट हैपनिंग अगेंस्ट जुडिशरी, अगेंस्ट जर्नलिस्ट एंड अगेंस्ट द सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान इन दिस मैनर एवर बिफोर। So there has to be a time when people have to come up and stand up and speak for their right and whatever they feel. आपके सवाल को थोड़ा सा मैं एक्सपेंड करूँ, आप कहते हैं कि वो डॉक्टर प्रैक्टिकली नहीं है, आई थिंक यू आर रॉन्ग देयर, दे हैव ग्रेजुएटेड फ्रॉम LMC, देर आर मैनी पीपल हु डू ग्रेजुएट एज अ प्रोफेशन इन एनी प्रोफेशनल लेवल एंड दे मे नॉट कंटिन्यू टू be in that profession. For example, there are many doctors who are working as a generalist now. So to say this, that they are not practically doctors, that is, I don't think that is right. And the other thing is, this is not only for on their behalf. Basically, what we are trying to say, it is for each and every Pakistani person who is being, don't have the rights to speak out for their basic rights. So it is all to focus on that as well. मैं एक आखिरी बात मैं कह लूँ, मैं सिर्फ ये कहूँगी कि डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा इज़ नॉट एन ऑर्डनरी पाकिस्तानी पर्सन एंड डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा इज़ ऑल्सो नॉट ऑर्डनरी। और मेरा ये कहने का मतलब मैं ये कहना चाह रही हूँ कि दोज पीपल दे बोथ हस्बैंड एंड वाइफ आर वेल नोन पाकिस्तानी पीपल, दे डू हैव सपोर्ट बिहाइंड दम। अगर उनके साथ स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म इस तरह से ब्लेटेंटली किया जाएगा तो जो गरीब मुजारा है जो अपने वडेरे की बात नहीं सुनता उसका क्या बनेगा? आई थिंक दिस इज़ इन फैक्ट इन माई आफ्टर द वे द सुप्रीम कोर्ट द चीफ जस्टिस वॉज ट्रीटेड, उनके बाद ये पहला मौका हुआ है जहाँ पे प्रोमिनेंट लीडर्स को इस तरह से ट्रीट किया गया है। एंड आई थिंक ओके वी वर एवरीबडी वॉज वेरी एक्टिव जब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला हुआ था और चीफ जस्टिस को जो है मोलेस्ट किया गया था, सबने मीडिया पे देखा था, तो पूरी जुडिशरी के जजेस भी और लॉयर्स मूवमेंट सिविल सोसाइटी वॉज एक्टिवेटेड एंड दे वर ऑन द स्ट्रीट। उस वक्त हमें महसूस वी डिड नॉट फील दैट वी नीडेड टू डू सम अ प्रेस कॉन्फ्रेंस लाइक दिस, मगर इस वक्त जो है वो सारे जो जमहूरियत के अलम बरदार हैं, आई अपील टू दैम
to media, I appeal to the civil society, I appeal to the human rights activists, I appeal to the lawyers to come and protect the institution. Sindh High Court is an institution, and therefore we feel that there is a bit of complacency and we need to say something. Excuse me. Thank you. Very good answer. सवाल लंबे थे तो थोड़ा सा उसमें मजीद उसको मैं कर दूँ। मैं एक सेकंड में कर दूँ। दूसरी चीज आपका था ना कि डॉक्टर प्रैक्टिकली हमारे कितने डॉक्टर हैं जो सीएसएस करते हैं, ठीक है ना, वो अपने एग्जीक्यूटिव ब्यूरोक्रेसी, हाँ। और प्लस ये है कि यहाँ पे जो है ना, आप देखें टोनी ब्लेयर हो गया, यहाँ पे डेविड कैमरन, ये सारे लॉयर्स होते हैं, ठीक है ना, दे ऑल गो इनटू पॉलिटिक्स। सो यू डोंट प्रोफेशनल, वी नीड पॉलिटिशियन। उनके हाथ में पब्लिक उठती है, उनके हाथ में प्रोफेशनल कंज्यूमर कम उठती हैं, और आपने कहा ना मैडम कि वो एक आम आदमी नहीं है, ये वाकई आपकी बात सही है। अगर आम आदमी होते तो वो आम उनके साथ क्या सलूक हो रहा था, जिस बंदे ने आम आदमी ने, आम आदमी की जरूरत नहीं है कि वो एक मोबाइल जो है वो डीएसपी के मुंह फेंके, आम आदमी की जरूरत नहीं है कि वो टेबल पे डीएसपी के सामने उसको मतलब इस तरह हैरेस करे, आम आदमी की, ये वाकई वो आम आदमी नहीं है, ये तो हम समझ रहे हैं। और साथ में ये भी कह दूं कि वो आम आदमी की बीवी कभी भी कर्ज माफ नहीं करवाती, थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर दूं, आपने कभी उसके बारे में नहीं सोचा कि जनाब उनकी बेगम ने इतना कर्जा माफ करवाया, वो पाकिस्तान की आवाम के टैक्स को पैसा था, उसके बारे में आप लोग नहीं कुछ बोलते? और ये सारे का सारा जो आपने भरा हुआ है ना, ये सारे का सारा डॉक्टर रफ्तार मिर्जा के, मैं आपने कितना दूसरे मीडिया या दूसरी पे जुडिशरी पे लिखा है, जितने केस रफ्तार मिर्जा और फहमीदा मिर्जा के नाम जितनी दफ़ा आए हैं उतनी दफ़ा किसी और का नाम नहीं आया। मैं इसका थोड़ा सा जवाब दूँ, आप मुझे ये सिर्फ इस बात का जवाब दें कि उन्होंने अकेले कर्जे माफ़ कराए, उन वो अकेली थी जिन्होंने कर्जे माफ़ कराए। देखें ये मेरे, ये आई एम नॉट अ पॉलिटिशियन, आई एम नॉट अ मेंबर ऑफ पीपल्स पार्टी, आई एम अ ह्यूमन राइट वर्कर, एंड आप देखें जबकि कितने लोग हैं जिन्होंने कर्जे तो लिए ही नहीं हैं, उन्होंने बगैर कर्जे लिए ही बहुत कुछ बना लिया है और बहुत ज़्यादा बना लिया है, और इतना ज़्यादा बना लिया है कि उनको कई दफ़ा फिर एक्सपोर्ट करना, अब एक्सपोर्टर्स उनको ढूंढने पड़ते हैं उसको निकालने के लिए। आई एम सॉरी, योर क्वेश्चन डज नॉट, टू रॉन्ग्स डू नॉट मेक वन राइट, एंड योर क्वेश्चन इज़ वेरी प्रोवोकेटिव, मगर आप अगर अकाउंटेबिलिटी चाहते हैं तो आप अकाउंटेबिलिटी सिर्फ उन लोगों क्यों क्यों चाहते हैं जो कि हु डू नॉट सिंग फ्रॉम द सेम हिम शीट, इफ़ दे आर नॉट टोइंग द लाइन, उनको तो हम मार मूर के उनको शट अप कॉल दे दें, दोज हु आर टोइंग द लाइन विल गेट अवे विद इट। आई एम सॉरी, आई पास इट ऑन। आई थिंक द पॉइंट यू आर रेजिंग इज इंपॉर्टेंट, इट कैन नॉट बी स्वेप्ट अंडर द कारपेट। But you see, there is a mechanism, a peaceful legal mechanism that should be adopted. Mudslinging and then going beyond that, in fact, beating people up, assaulting people, is no way, isse koi resolution nahi ho sakti kisi cheez ki. But your point is absolutely fair. I'm not here representing any political party. I was affiliated with the National Students Federation, still am, from Dow Medical College, along with my comrade Umar Daraz. But wherever there is an injustice, आपने कहा ना कि इस बंदे के लिए क्यों आप कर रहे हैं, या एक focal point बस दफा बनाना पड़ता है, and it is that which allows us then to discuss the broader issues. And as my friend has said, के for the vast problems of Pakistan, we can spend ages and hours and days discussing those. But the point that we're trying to make here is this injustice under the garb of democracy. It's actually tyranny in the cloak of democracy. Yeah, absolutely. That's the only way this whole situation can be described. And it is your job to expose these people who use the shield of democracy, nara wo democracy ka lagate, और पीछे से छुरी टिरनी की उनके हाथ में। और उसमें अगर आप समझते हैं कि उनको आपने आपने पब्लिकली आप करना है जो आप नोबडी इज एक मिनट आपसे पहले नहीं मैं एक मिनट उनसे मैं सवाल प्लीज पूछ लूं फिर आपका भी मेहरबानी मैं आपका सवाल पहले इनकी तरफ दे दूं क्योंकि ये पहले अच्छा शुक्रिया जी आफताब बेग यार वैसे जी मैं कमेंट्स कर दूं पहले टेक्निकली आपसे ये हुआ कि फोकल पॉइंट बजाय आप इجتماई प्रॉब्लम्स को बनाते जैसे मुस्तोंग है दस्का है या मॉडल टाउन है आपने इंडिविजुअल को बनाया जिस वजह से ये सवाल ये है कि क्या आप ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो जमहूरी सिस्टम है वो फेल हो चुका है जो मौजूदा जमहूरियत है वो हकीकी जमहूरियत नहीं है जिसमें शोएब शेख को तो एक दम पकड़ा जाता है दो हफ्ते के अंदर अंदर या दस दिन के अंदर अयान जो है वो बैठी हुई है दो महीने से कोई पूछ नहीं रहा और उसके लिए आप सवाल नहीं कर रहे नहीं हम उसके लिए भी सवाल कर रहे हैं आपके आपके तवस्सुत से हम ये कहना चाहेंगे आपको कहा तो आपने सवाल किया है जी
शोएब शेख के लिए पूरा मीडिया इस वक्त घंटों की जो है ना अगेंस्ट उसके चल रहा है, रातों रात लाखों की तादाद में सर्टिफिकेट वहां पहुंच गया, किसी ने कुछ नहीं कहा, किसी ने कोई जिक्र नहीं किया। मैं ये जानता हूँ जुल्फकार मिर्जा साहब को और आसिफ अली जरदारी साहब को, ये चार रोड के फ्रेंड्स हैं और मेरा ताल्लुक तारिक रोड कराची से है और मैंने इन्हें काफ़ी करीब से देखा हुआ है और इनके फर्स्ट इलेक्शन में काफ़ी इसमें हुआ। मेरा सवाल ये है कि इतनी बड़ी गहरी दोस्ती जो टूटी है, क्या दो शुगर मिलों की वजह से प्रॉब्लम क्रिएट हुई है या इसके पीछे कोई और कहानी है? मैं तो इसमें नहीं देखें जी, हम यहाँ पे ये सवाल जो ना डायरेक्टली जो इसमें हैं, इसमें हमने सिर्फ मिर्जा साहब के मीडिया कवरेज देखी, हमने दूसरी तरफ से नहीं देखी, तो वही उसका जवाब दे सकते हैं हम। वी आर नॉट सीजन पॉलिटिशियन, वी आर नॉट हेयर टू एलोबरेट ऑन द डेमोक्रेटिक सिस्टम और द सिस्टम इन पाकिस्तान। वी आर जस्ट अबाउट हाउ पीपल आर बींग डिनाइड एन एक्सेस टू द जुडिशरी, ठीक है ना। बाकी वो जो जब अगर वो आएंगे या आपको मौका मिलेगा, आपके नुमाइंदे पाकिस्तान में भी हैं, उनसे रोजाना सवाल करते हैं, आई एम श्योर दे ही विद आंसर लॉट ऑफ। जिसको मौका मिल गया वो खा गया, जिसको नहीं मौका मिला वो शरीफ है। देखिए ये सब डिटेल्स हैं, ओके, बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपने पूछा था कि डेमोक्रेसी है, अ कंट्री वेयर अ पर्सन which was actually guaranteed by the founder of that nation, Muhammad Ali Jinnah, Qaid-e Azam, that a person is would be allowed to practice their religion freely. In a country where that cannot happen, forget about these trivialities about sugar mills and so on. The more important thing. बात करें जहाँ पे कायदे सिर्फ फौत हो गया, बाकी सब जिंदा है, भुट्टो भी जिंदा है, अताउ सैन भी जिंदा है। देखिए बात ये है कि आपने पूछा था कि जमहूरियत आपने सिर्फ कायदे आजम ही फौत, हमारे लिए नहीं वो फौत हुए, हमारे लिए कायदे आजम अभी भी जिंदा है। कह सकते हैं आप इसको, आप इस चीज को जमहूरियत नहीं कह सकते जिसमें एक इंसान के बेसिक ह्यूमन राइट्स जो हैं उनको प्रोटेक्ट नहीं किया जा सकता। यू मस्ट लुक एट माई फेसबुक राइट नाउ, एक आदमी जो है और एक औरत जो है उसकी गारंटी नहीं है कि वो अपने रिलीजियस फेथ को या कोई भी आइडियोलॉजी को प्रैक्टिस कर सके ओपनली। यहाँ पर आप जो हैं, हम लोग रहते हैं, हम यहाँ से ही कुछ सीख लें कम से कम। हमेशा हम लोग गोरा बैशिंग में लगे रहते हैं, कम से कम थोड़ी सी उनसे ले लें। मैंने आपको अर्लियर मिसाल दी थी कि लेबर पार्टी के अंदर स्ट्रगल हो रही है, केयर हार्डी ने लेबर पार्टी स्कॉटलैंड में बनाई थी जो कि एक सोशलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी, आज आप उसको देख लें, इट इज़ राइट देन राइट बट इट इज स्टिल द लेबर पार्टी। Individuals don't make a party. The party continues and there will be struggles within that. Yeah, trivialities may, I'm not here to discuss somebody's loans or somebody's property or so on. That corruption is begotten from the corruption that starts right at the top, which is this farce, what is called democracy. It isn't a democracy. दूसरे ये कि उन्होंने अपने खुद वीडियो में जो हमने देखी हैं उसमें उन्होंने बोला कि भाई मुझे अंदर करें 90 दिन के लिए, मेरे से जो मैंने कोई किसी से पैसे लिए थाने के, मैंने कोई तबादले किए हैं, किसी से 50,000 लिए 10,000 लिए, आप मुझे पकड़ें। मैं तो वो बता रहा हूँ जो मैं जानता हूँ, अगर आपको कुछ मेरे बारे में पता है मुझे अंदर करो, फिर अगर मेरे पर इल्ज़ाम करप्शन के साबित होते तो मुझे लटका दो, ठीक है ना। तो आपने भी देखा होगा ये, so he's not denying that, he's not open for criticism or he's not you know above anybody, he has offered himself and he's there. There's somebody who wants to speak in the aapne kaha tha. Yes, I just wanted to add on to what doctor was saying. I'm also one of the victims. I'm a medical doctor practicing here in UK, and I went recently London. I do a lot Lahore, I do a lot of charity work from my own pocket, and I was robbed on a gunpoint. So I'm just supporting what this forum is all about. It's totally all about injustice. We made a lot of money here, but what's the point of making money if we can't serve with that money to our roots? So I think we should concentrate rather than on these trivial things. He did sugar mill, he did so and so. I think we should rise above that. The broader. And do something if we can. For this, that our country who made us to sit here and speak with such an honorable profession. Yes, I agree. Yeah. Coming back to the current state of democracy, I'm sorry, I do not accept that this is a true democracy in a civilized society. Jahan par aap jo hain dynastic politics chalegi, के दादे से बाप से फिर उससे उसके आगे, दैट इज़ नॉट डेमोक्रेसी। सिवाय अमेरिका में बुश फैमिली के या कैनेडी फैमिली के, आपने कितनी फैमिलीज देखी हैं? पाकिस्तान में तो चलती पॉलिटिक्स है, इट्स अ फैमिली बिजनेस, आई एम सॉरी, दैट इज़
डॉक्टर जो है वो अपने जब रिटायर होगा इस मुल्क में, वो अपने बेटे या बेटी को नहीं बिठा के जाएगा अपनी जॉब में, बिकॉज इट इज़ बाय सिलेक्शन एंड इट्स बाय यू नो पीपल हु आर केपेबल, इट्स ऑन मेरिट बेस्ड सिस्टम एंड अनटिल पाकिस्तान अडॉप्ट्स द मेरिट बेस्ड सिस्टम इन ऑल वेक्स ऑफ लाइफ डेमोक्रेसी विल नॉट बी ट्रू डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान. बट 8 साल पहले हमने कहा चलो जैसी भी है डेमोक्रेसी, कम अज़ कम लोगों को मौका तो मिलेगा वोट आउट करने का. मगर वो वहाँ पर ये पता चलता है कि जी वो वडेरे के हारी हैं तो वो किसी और को वोट नहीं दे सकते, फैक्ट्री ओनर के बेचारे वर्कर्स हैं वो किसी और को वोट नहीं दे सकते. दैट इज़ नॉट डेमोक्रेसी. अभी रिसेंटली वो समवेयर इन पेशावर औरतों को वोट देने की इजाज़त, वोट देने की इजाज़त, वो जमात इस्लामी का एरिया था एज फार एज आई नो. तो इस किस्म की बातें तो आप जब देखेंगे तो 60 साल की पुरानी कहानी है जो पाकिस्तान की दिन पे दिन आई थिंक इज़ गोइंग डाउन द हिल. जब हम पाकिस्तान से हिजरत करके इस मुल्क में आए थे, मैं हैदराबाद से ताल्लुक़ रखता हूँ और हैदराबाद माशाल्लाह बहुत अच्छा शहर था. Beautiful. और अब हम वापस जाते हैं तो खंडर लगता है एंड इट इज़ सो सैड टू से कि आप जब एक अपना घर बनाते हैं ग्रेजुअली आप उसको अच्छा करते हैं और वहाँ पे ये 30-40 साल में तो रिवर्स गियर लगा हुआ है और रिवर्स गियर भी ऐसा है कि गरीब तर होते जा रहा है, अमीर तर अमीर होते जा रहा है. और जहाँ तक रही करप्शन तो थ्रू आउट है ऊपर से लेके नीचे तक. लेकिन अगर हम मीडिया और के मतलब आई थिंक एक रेवोल्यूशन तो मीडिया ने किया है कि पकड़ पकड़ के ये खबरें रोज़ाना टीवी में हमें दिखाते हैं जो पहले हमें पता ही नहीं था. और दिस इज़ समथिंग अवेयरनेस कॉम में लोगों में आ रही हैं और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आहिस्ता आहिस्ता ये सब छनेंगे और बेहतर लोग आगे आएंगे और चेंजेस लेकर आएंगे इस मुल्क में ताकि हम आगे चलें और लोगों को उनकी राइट्स दें ताकि वो जो कुछ भी हो, कोई आदमी अगर गलत है तो उसको थ्रू द जुडिशियल प्रोसेस लेकर आएं. अगर मिर्ज़ा साहब गलत हैं उसको जुडिशियल प्रोसेस के तौर पे लेकर आएं और अगर वो मुजरिम है तो जाहिर बात है जो लैंड ऑफ द लॉ कहती है उसके मुताबिक उसको सज़ा मिले. मैं आप लोगों से एक सवाल पूछूं. आप मुझे ये बताइए कि जो भी स्टेटमेंट्स दी हैं डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने उन पर हद तक इज़्ज़त का मुकदमा क्यों नहीं चलाया गया अभी तक. मुझे याद है 10 साल पहले इयान बोथम एक क्रिकेटर थे, उन्होंने स्टेटमेंट दी थी इमरान खान के ख़िलाफ़, तो वो तो यहाँ कोर्ट गए और उन्होंने 6-figure सम उनको मिल गया कॉम्पनसेशन. तो मेरी सजेशन ये है कि उनके ख़िलाफ़ डेफेमेशन का कोर्ट में केस करना चाहिए अगर दिस इज़ व्हाट पीपल फील दैट दे आर बीइंग डिफेम्ड. बस और दूसरा ये कि सबसे पहले जो अगर वो अगर अभी पीयूष पार्टी में फर्ज कर रहे हैं अलग भी नहीं हो रहे तो पीयूष पार्टी की जो तंजीमी सतह है पहले तो तादीबी कार्रवाई वहाँ होनी चाहिए कि भाई हम आपका हमारे से कोई ताल्लुक नहीं है, आप उनको निकाल के अपनी सफ़ों से बाहर खड़ा कर दें. ठीक है ना, तो आपको ही पता लग जाएगा कौन कितने पानी में है, कौन कितने पानी में नहीं, कौन सही है कौन गलत है. तो ये जो है ना बाकी जो मडस्लिंगिंग जो है ना ये तो होती रहेगी, लेकिन जैसे भाई बता रहे थे कि वी हैव टू स्टार्ट द डेमोक्रेटिक प्रोसेस और कोशिश हमारी उम्मीद ये है कि जो भी सिलसिला चल रहा है होपफुली इसमें कम अज़ सिंध में अगर करप्शन बंद हो जाती है, सिंध में क्या कहते हैं किस तरीके से वहाँ पे पानी के वायल जो है ना हेपेटाइटिस के इंजेक्शन की जगह लगाए जा रहे हैं तो वो जो अरबों और खरबों रुपए जो है ना लोगों के घरों में से निकल रहे हैं और लोग मर रहे हैं, पीने को पानी नहीं है. कराची तक में आप छोड़े बेचारे सिंध वालों को लोग कहते थे कि तो वहाँ पानी के नलके नहीं है, कराची में तो पानी के नलके उनमें नलके सूखे पड़े हुए हैं. तो वेयर द मनी इज़ गोइंग, सो वी आर होपिंग दैट समथिंग विल पॉजिटिव कम आउट ऑफ इट एंड होपफुली पीपल विल रीप द बेनिफिट ऑफ व्हाट एवर इज़ गोइंग ऑन नाउ. ठीक है, ये जो है ना 1947 में हम लोगों ने अंग्रेज लोगों से आज़ादी ले ली थी, अब हमने जागीरदारों और सरमायादारों से आज़ादी लेनी है और वो जिद्दोजहद जो है वो अभी चल रही है, 60 साल से ज़्यादा हो चुके हैं और जब तक वो ख़त्म नहीं होगी पाकिस्तान के लोग आज़ाद नहीं होंगे. और आप जमहूरियत को तो भूल जाएं, ये मजाक है. इंटीरियर में स्कूल और हेल्थ सिस्टम में क्या, मेरी मदर पास्ट अवे एंड आई ट्राई टू विजिट हाई स्कूल इन माय होम टाउन. There were only 3 classrooms and 800 candidates. And there was no bathroom at all. And there was attendance only 2 or 3 teachers. So it's very sad to say. And I visited the dispensary there.
There was no medication, no doctors. जरा सिंधी में एक मैसेज दे दें आप इंटीरियर सिंध के गरीब लोगों को. गरीब लोगों के मैसेज यो आए टेम्पररली मां यो चई सकां तो ये डेमोक्रेसी आए तो शहबाज शरीफ के सिंध जो चीफ मिनिस्टर लगायो है कायम अली शाह के पंजाब लगायो. Unless there's no more questions, yeah. You know, if there are no further questions, we call this. Thank you very much, thank you very much. Thank you. For your time. अच्छा आपका कोई सवाल था पूछ लें. हम थोड़ा सा ये पूछना चाहते हैं कि आप डॉक्टर फरमीदा मिर्ज़ा के साथ सॉलिडेरिटी कर रही हैं या डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के साथ या कि आप जरदारी साहब के खिलाफ जो है वो. नहीं हम किसी के खिलाफ कुछ नहीं कह रहे. हम सॉलिडेरिटी और उन दोनों डॉक्टर मिर्ज़ा और डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा एंड डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के साथ हम सॉलिडेरिटी और उनको उनका हक की हम बात करें कि जो उनका राइट है वो उनको मिलना चाहिए. उनको इस तरह से आप हमारी प्रेस रिलीज़ पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि हम उनकी सिक्योरिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए. उनकी लाइफ पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए और हम उनके साथ जो कुछ हुआ है जिस किस्म का सलूक हुआ है और जो सुप्रीम जो सिंध हाई कोर्ट के साथ हुआ है और जो एंटी टेररिस्ट कोर्ट के साथ हुआ है हम उसकी कंडमनेशन कर रहे हैं. अब जहाँ पे जो भी लोग रिस्पॉन्सिबल हैं हमारा उन हम समझते हैं कि हुकूमत वक्त रिस्पॉन्सिबल है मगर हम उनका ये तो फिर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और उसके बाद वी वॉन्ट टू रजिस्टर आर प्रोटेस्ट एंड आर कंसर्न्स. लैंग्वेज साबिक सदर साहब के बारे में यूज़ की है वो मीडिया पर रिपोर्ट हुई है जिस तरह उन्होंने क्योंकि वो इंटीरियर मिनिस्टर रहे हैं ऐसे इनके बड़े हाई प्रोफाइल फिगर हैं जिस तरह उन्होंने जाकर थाने के अंदर जो है वो कानून हाथ में लेने की कोशिश की है. हाउ यू डिफेंड दिस. इसमें तो जाहिर सी बात है आपको डिफेंड उन पर ऑलरेडी चार्जेस लग चुके हैं और जब एक चीज़ जो है सब जुडिस हो जाती है तो आई कैन नॉट से एनीथिंग यू कैन नॉट से एनीथिंग सो वी हैव टू लेट द लीगल प्रोसेस टेक इट कोर्स. ठीक है ना तो उसमें देखें सलामती देखें जी कौमी सलामती जो है ना इससे कौमती सलामती मजरू नहीं है. कौमी सलामती के मसले जो बड़े हमारे जो है ना वो हमारे मजहबी जनूनियत है. ठीक है ना हमारे जिस तरीके से एक्सप्लॉइट किया जा रहा है चीज़ों को जो हमारे सफूरा में जो वाक़ हुआ वो हमारे कौमी सलामती के मसाइल हैं. हमारे कौमी सलामती के मसाइल जो मस्तूंग में हुआ है हमारे साथ हमारे कौमी सलामती के मसाइल जिसे हमारे मुल्क को ख़तरा लाहक है वो पेशावर वाला वाक़ा है. वो जो हमारी जो अदलिया को जो पुलिस ने मारा है क्या कहते हैं वो डस्के में वो हमारी कौमती सलामती का है. हमारे मुल्क में लोग जिंदा जला दिए जाते हैं रोडों पे और पुलिस वहाँ खड़ी होती है वो हमारी कौमी सलामती का. मैं एक शीशा जो तोड़ दिया उससे मुल्क तो नहीं तोड़ने जा रहे ना वो शीशा तोड़ गए तो मुल्क तो नहीं टूटा उससे. अब वो तो केस हो गया वो जैसा भी उस पर फैसला करे कि अदालत हम सबको मानना पड़ेगा तो गलत है. When he break the glass and when he go into the police station, he didn't go for himself. Yeah. You have to make sure, you know, have to make clear. And what he went for someone who was arrested unlawfully and was taken all the money from him. So that was the frustration he showed. But these are still allegations, so we can't discuss. That happens to me personally, you know. I was saved by one of my party member, president, in Pakistan in Karachi when the police arrest me unlawfully, and he has to come and take the law in a way in his own hand to save an innocent person. So that I want to make clear that Dr. Zulfikar Mirza did not go himself to for his own benefit. Yes. He went to rescue someone. Uh-huh. But it, anyway, no, that was that, job. That, you know, that was a very good act. Uh-huh. I support him totally. Can I just say one thing? That the person he was talking to, or perhaps getting he angry with, he was not in uniform. He was in civil clothes in a police station, claiming to be whatever high officer he was. Ham ja sakte hain hospital mein?
unless we are dressed up like proper doctors. This already case has been registered. We can't say anything. और दूसरे जो है frustration जो होती है ना, जब आदमी एक आम आदमी को कानून नहीं मिल रहा तो वो उसको कहने का, चलो मैं चलता हूँ, मैं तुम्हारी FIR दर्ज करा दूंगा. उनकी भी वो भी नहीं करा रहे थे, इसलिए बिकॉज वी वर नॉट देयर and the case is sub judice, we I don't think so that we I can make any comment. Yeah. Okay. Law Pakistan mein gareeb logon ke liye hai aur tax gareeb log dete hain, na bade log tax dete hain na bade log law ke. Balki kanoon Pakistan mein uske liye hai jo kanoon khareed nahi sakta. Thank you. Okay. Thank you. Thank you. Please. Sorry. Ab to aap.